तो गाइस आज हम निकले थे पदुम से आयरन विलेज के लिए, आयरन मैन विलेज के लिए, जो कि हमने 2 घंटे ऑफ रोडिंग करके यहाँ पे पहुँचे। और आगे आके देखा तो रोड ही नहीं था, पानी के साथ सारा रोड बह गया था। बहुत ही बुरा लगा ये देख के। जब हमने पहले देखा था थोड़ा रोड था, लेकिन आज खुद आके देखा तो रोड ही नहीं है। अब हमें यहाँ से दोबारा पीछे जाना पड़ेगा, आयरन मैन वैली।